बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं असगर नाज और आप देख रहे हैं असगर नाज यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि हमने एक 125 का 16 मॉडल 125 है, इसका हेड सिलेंडर खोला है और इसमें जो तरह तरह की आवाज़ें आ रही थी, इन आवाज़ों को हमने ख़त्म करना है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता चलूँ कि हमने ये देखें, ये सिलेंडर उतारा है 125 का। तो जैसे ही हमने इसे उतारा तो देखा है इसके रॉकर जो हैं इसमें काफ़ी प्ले है, बहुत ज़्यादा लूज़ हो चुके हैं। कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो ये देखें, रॉकर्स बहुत लूज़ हो चुके हैं, इसकी जो पिन कट गई है। तो इसे हम निकाल के आपको दिखाएंगे। ये देखें, ये पिन यहाँ से निकाली है, इसे हमने आहिस्ता से निकाला है और ये इसके रॉकर हैं। ये देखें, पिन का ये वो हिस्सा है जहाँ पे ये रॉकर चलते हैं और ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, इसमें प्ले बन गई है और इस प्ले की वजह से इसमें तरह तरह की आवाज़ें आती हैं, जैसे कि टैबलेट लूज़ हो जाते हैं बार बार और बहुत ज़्यादा इंजन से शोर निकलता है। तो इसे हम चेंज करेंगे। रॉकर पिन जो है हमने ओवर साइज़ की डालनी इसमें, और ये अब खरादिया का काम है, इसे हम खराद मशीन पे इसे करवा के लाएंगे। रॉकर जो हैं ये इसके यही चलाएंगे और इसमें ओवर साइज़ की पिन डालेंगे। इसमें हम ओवर साइज़ की पिन डालेंगे और इसकी फ़िटिंग करने का तरीका आपको बताएंगे कैसे इसे फ़िटिंग किया जाता है। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगी बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। दुआओं में याद रखिए, अपने गिरदो नवाह के लोगों का बहुत सा ख्याल रखें। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।